चोर जो गाड़ियों को चोरी करके ले जा रहे हैं, आज उसका हम पापड़े बनाएंगे। देखते हम उसे पहचान पाते हैं कि नहीं। चोर यही गाड़ी को ले जा रहे हैं, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती मान लिख। आज तो इसका तो पापड़े बन गए।